एयरप्लेन की कुछ ऐसी आवाज है जिसको सुनकर पायलट की किडनी उसके मुंह में आ जाती है, जिसमें सबसे पहली है Engine 1 fire. जिसका मतलब होता है कि प्लेन का एक इंजन फेल हो चुका है। और अगर ये अलार्म 2 बार बज जाए तो मतलब प्लेन के दोनों इंजन फेल हो चुके हैं और अब प्लेन को क्रैश होने से भगवान भी नहीं बचा सकते। दूसरे नंबर पर आता है Runway too short. Runway too short. ये अलार्म तब बजता है जब प्लेन बहुत तेज स्पीड से रनवे पर लैंड होता है और प्लेन की स्पीड ज्यादा होने की वजह से रनवे छोटा पड़ जाता है। इसीलिए ऐसी कंडीशन में पायलट को प्लेन दोबारा उड़ाना पड़ता है, नहीं तो ये प्लेन एयरपोर्ट उड़ा देगा।